हाय गाइस, कैसे हो आप लोग? होप्स करता हूँ आप सभी ठीक हो। स्वागत करता हूँ मेरे यूट्यूब चैनल में ब्रो। तो गाइस, मैं इतना सुबह सुबह कहाँ जा रहा हूँ भाई? मोबाइल टाइम तो अभी 5:50 हो रहा। तो हम लोग आज दोस्त के साथ तो कहाँ जा रहे हैं भाई? आज हम लोग फाइव सिल जा रहे हैं भाई। हम लोग कॉलेज ट्रिप से ट्रिप पिकनिक से पे। पिकनिक जा रहे हैं। तो मज़ा होने वाला मज़ा होने है। वाले हैं। वीडियो सब को भाई देखिए, देखिए तो भाई हो जाए। वीडियो को एंड तक देखना, तो बने रहिए। तो हम लोग निकल रहे हैं। तो फाइनली गाइस, हम लोग निकल चुके हैं। कोई भी नहीं रास्ते में। सुबह सुबह हम लोग निकल रहे हैं। हम कॉलेज पे जाएंगे। कॉलेज पे जाकर हम लोग का पास रुका हुआ है। पास पे जाएंगे, फ्रेंड लोग भी है उधर, मिलके आगे जाके चले। फाइनली गाइस, मैं बस पे उठ चुका हूँ और सारे दोस्त भी आ चुके हैं। तो अभी हम लोग निकल रहे हैं। तो फाइनली गाइस, अभी हम लोग वेस्ट कार्बी पार होते हुए, तो आगे में एक कपिली नदी भी है जो कि बहुत सुंदर है सच में यार। ओह यार, क्या ही बोलूं यार, इतनी सुंदर है। और आगे एक पार्क है, पता होगा सबको। मेरे पहले वाला वीडियो पे ये पार्क का व्यू है। जो इस पार्क का नाम है तुमप्रेंग पार्क। बहुत ही सुंदर है सच में यार। एक बार आना वेस्ट कार्बी घूम के जाना, बहुत ही अच्छा लगेगा इस पार्क में। और एक ट्रेन भी है जो कि आपको सब व्यू दिखा देगा ऊपर से ही, सच में। तो चलिए आगे मिलती है और क्या क्या व्यू है सब दिखा रहा हूँ आपको। तो गाइस, अभी हम लोग सातगांव मार्केट पे जा रहे हैं। अभी ये सातगांव मार्केट है, बहुत ही सुंदर है। लेकिन आज मार्केट नहीं है ना, इसलिए इतना अच्छा दिखाई नहीं दे रहा है। अभी हम लोग सातगांव पार होते हुए, और पता नहीं कितना देर लगेगा जाने के लिए। तो मिलते, चलिए आगे। জীয়াই থাকিম আৰু সদায় অসমত জীয়াই থাকিম। জয় আই অসম। तो गाइस, अभी सब अपने अपने टैंकी खाली करने के लिए नामे हुए हैं। बहुत दूर आ चुके हैं ना, इसलिए करना तो पड़ेगा ही। और ये हम लोग का बस खड़ा है आगे, और सब लोग खाली करके उठ रहे हैं बस पे। डिपार्टमेंट ऑफ स्टूडेंट्स।
चलिए हम लोग हो जैसे आए, पता है सबको। तो आ चुके हैं कितने लोग, और मेरे दोस्त तो बैठा ही हुआ है, शायद वो उतरा नहीं। আমি সদায় অসমীয়া হৈ জীয়াই থাকিম আৰু সদায় অসমত জীয়াই থাকিম। জয় আই অসম। আমি সদায় অসমীয়া হৈ জীয়াই থাকিম আৰু সদায় অসমত জীয়াই থাকিম। জয় আই অসম। हैप्पी क्रिसमस गाइस सबको दिल से। आज क्रिसमस डे वो तो इतनी सुंदर सुंदर बच्चे लोग, वाह वाह सच में यार, इतना अच्छा चर्च है, मज़ा आ गया। ओ सो गाइस, हम लोग जिस लोकेशन के लिए निकले थे वो लोकेशन जा नहीं पाए, कुछ प्रॉब्लम हुआ। अभी हम लोग दूसरे लोकेशन पे एक कुछ रोड पे ही है, मतलब एक वाटरफॉल भी है, हम लोग उधर ही खा रहे हैं। अभी आप लोग को दिखा रहा हूँ। हम मेरे साथ कौन कौन है, बहुत है हम लोग भाई, 50 आदमी होगा ना, 50 हम 50 लोग हैं। तो चलिए देखते हैं क्या होता है। गाइस क्या बोलूँ, जो लोकेशन के लिए निकला था, माँ कसम यार क्या ही बोलूँ, बहुत गुस्सा आ रहा है। तो देखिए गाइस कैसा व्यू है, हम लोग पहाड़ के ऊपर है, नीचे पानी झरना है एक, मतलब पानी वाला नाला एक है। हम लोग पहाड़ का ऊपर है, और इधर हम लोग के इधर भी एक पहाड़ है जो कि हम सोच रहे ऊपर उठेंगे। तो गाइस ये प्लेस भी ख़राब नहीं है, अच्छा ही है। हम लोग देख रहे हैं कैसा था, बहुत ही अच्छा है गाइस ये प्लेस भी। हम लोग ऊपर उठे थे, बहुत ही अच्छा है। अभी उठने वाले, इधर उठेंगे सोच रहा हूँ ऊपर। तो गाइस बने रही वीडियो पे, मज़ा होने वाला है, उससे भी अच्छा करने वाला हूँ, तो बने रहिए वीडियो पे। तो भाई तुम्हें कैसे लगा इधर आके? इधर आके अच्छा लगा। तो हम लोग जिस लोकेशन में जाने लगे थे तो हम वहाँ पहुँच नहीं पाए, तो कुछ प्रॉब्लम की वजह से। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर भी अच्छा है जगह, वीडियो देखते रहिए, बहुत ही मज़ा होने वाला है। तो गैस हम लोग के इधर खाना बन रहा है, इधर चिकन बन रहा है, और जो भैया बना रहे हैं, देखते हैं खा के क्या होता है, क्या टेस्ट होता है। और इधर आंटी लोग क्या बना रहा है, और एक आंटी आलू को भी धो रही है, और इधर टोमेटो बैगन, और इधर भैया एक है, और इधर हम लोग का दाल भी रेडी हो चुका है। वो खाएंगे, बहुत भूख लगा है माँ को यार, सच में। आंटी गाइस देखिए वाटरफॉल क्या ही सुंदर है। 5C तो जा नहीं पाए, बट 5C का जैसे वाटरफॉल में आ चुके हैं। देखिए कैसा है व्यू, तो वही एक मंदिर भी है, तुम्हारा दिखा रहा हूँ मंदिर भी। तो गाइस ये मंदिर है, देखिए अंदर नहीं जाऊंगा, जूता लगाया हूँ इसलिए।
ये मंदिर है, शिव का मंदिर है, बहुत ही सुंदर है। सच में यार बहुत भूख लगा था, खाना मिल गया, अभी आराम लग रहा है। दाल भात तो मिला, अभी चिकन भी आना बाकी है। और इधर देखो सब भिखारी के जैसे खा रहे हैं रोड पे। क्या ही बोलूं। तो गाइस मेरे साथ दोस्त भी है। तो भाई भी कैसा लगा इधर आके तुमको? बहुत फालतू लगा। क्यों, मतलब जो लोकेशन के लिए जो निकले थे? मतलब जिस जगह पे मुझे जाने का दिल था उस जगह पे नहीं जा पाया, इसलिए बहुत अफसोस लग रहा है। अब क्या करूँ, इससे इस लोग इसको देख के अभी शांत करना पड़ेगा। तो देखिए कैसा है। तो गाइस अभी हम लोग जंगल पे जा रहे हैं दोस्त लोग के साथ। इधर भी एक वाटरफॉल है छोटा सा, तो आइए दिखाता हूँ। तो गैस इस ब्लॉग को इधर ही हम करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। तो आपको ऐसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। इतनी अच्छी गाँव का देखने नज़ारा है। बाय बाय।